आज मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह ईचर डाउनलोड किया जाता है पैरेट ओएस में। तो पहले सबसे पहले आप मोजिला फायरफॉक्स खोल लें। थोड़ा खोलने में टाइम लगेगा। देखिए मोजिला फायरफॉक्स खुल गया न्यू। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो लिंक ऊपर दिखाता है प्राइवेसी पेन टेस्ट लर्न, इसमें तीनों से किसी एक पर क्लिक करें। ऐप सबसे बढ़िया होगा लर्न पर क्लिक करें। पैरेट ओपन बुक पर क्लिक करें। एडवांस सेटिंग में जाएं, इसको ऐड एक्सप्रेशन कन्फर्म सिक्योरिटी एक्सेप्शन। तो अब आप इस प्लेटफॉर्म पर पहुंचेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे पेरेंट डायरेक्टरी में क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे एक ईचर नाम का फोल्डर दिखेगा, फाइल नेम दिखेगा, उस पर क्लिक कीजिए। देखिए अगर आपका सिस्टम विंडो है तो आप विंडो के लिए यहाँ पे 4 वर्जन दिए हुए हैं। चारों वर्जन अपने हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। 64 बिट है, 86 बिट है और 64 बिट भी है और 86 बिट भी है। पर हम लोग पैरोट इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम लोग का पैरोट डेबियन पर बनता है, तो डेब इस्तेमाल होगा। तो यहाँ पे 2 दिया हुआ है, तो हम लोग AMD डेब इस्तेमाल करेंगे। इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक डाउनलोड शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, ओके करें। देखिए डाउनलोड चालू भी हो गया। कुछ ही सेकंड के भीतर ईचर डाउनलोड हो जाएगा मेरे सिस्टम में। देखिए हमारा डाउनलोड हो गया ईचर फाइल और हमारा डाउनलोड हो गई। पैकेज इंस्टॉलर खुल गया है। पैकेज इंस्टॉलर पड़ रहा है। देखिए री इंस्टॉल मेरे में पहले इंस्टॉल है तो हम इसको री इंस्टॉल कर रहे हैं आपको दिखाने के लिए कि इंस्टॉल कैसे होता है। और देखिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन चालू हो चुका है ईचर का। तो ईचर हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। आपको दिखाना पहले से इंस्टॉल है तो हम दिखाना भी चाहते हैं कहाँ है। ETC देखिए ईचर, आप ईचर पर क्लिक करें, ईचर चालू हो जाएगा कुछ देर में। सॉरी ईचर अभी चालू नहीं होगा क्योंकि ईचर का सिस्टम ही इंस्टॉल हो रहा है। देखिए ईचर चालू हो गया हमारा। यहाँ पे न्यू ईचर अवेलेबल है 1.5.33 वर्जन। हम लोग डाउनलोड करेंगे इसको भी क्योंकि ईचर को अपडेट रखना चाहिए। देखिए यहाँ पे सब सिस्टम दे रहा है। देखिए ईचर फॉर लिनक्स 64 बिट है मेरा, हम डाउनलोड कर लेंगे। इसको छोड़िए, हमारा ईचर यहाँ पे दिया हुआ है। कोई भी USB फाइल लगाएं और USB फाइल लगाने के बाद आप इमेज को सिलेक्ट करें और USB हार्ड ड्राइव को सिलेक्ट करें और फ्लैश कर दें बहुत ही आसानी से। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।